चमन के माली। फ्रेंड्स, ये हमारा एम्पलीफायर वाला साउंड सिस्टम जिसको हम 10 इंच के स्पीकर पर टेस्ट कर रहे हैं। तो आप भी साउंड सुने। अगर आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, ये हमारा साउंड सिस्टम जिसको हमने C5200 ट्रांजिस्टर की मदद से बनाया है। और इसमें ये आप छोटा सर्किट देख रहे हैं, इसमें LH40 लगा हुआ है। और ये इसमें बेस्टोन इसकी वीडियो में पहले भी अपलोड कर चुका हूँ। और आपसे किसी भी भाई को अगर इसकी डिटेल जाननी है तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। मैं खान जी